दिल्ली वालों के लिए खुशखबरी है कि यमुना का स्तर धीरे धीरे नीचे जा रहा है। अभी 1 घंटे पहले 207.53 पर आ गया है। कल तक तकरीबन 0.01 मीटर प्रति घंटे के हिसाब से घट रहा था। अब वो काफ़ी बढ़ गया है, रेट ऑलमोस्ट 0.1 मीटर हर 2 से 3 घंटे में यमुना का स्तर गिर रहा है। जैसे जैसे यमुना का स्तर नीचे जाएगा वैसे ही जो नाले दिल्ली भर से यमुना जी में जा रहे हैं उनका पानी भी ड्रेन आउट होना शुरू करेगा। बेसिकली जो अलग अलग कॉलोनीज में फ्लडिंग है, काफ़ी जगह फ्लडिंग इस वजह से नहीं है कि यमुना का पानी वहाँ पे है, पर जो नालों का पानी यमुना में जाना है उनका वाटर लेवल नीचे और यमुना का वाटर लेवल ऊपर हो गया है। तो इसलिए एक बार यमुना का स्तर नीचे जाता है तो मुझे उम्मीद है कि अगले 12 घंटे में कुछ तो रिलीफ दिल्ली वालों को मिलना चाहिए।